अस्सलामुअलैकुम बॉयज एंड गर्ल्स, माय नेम इज शाज़ेब एंड वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू वीडियो। तो भाई आज की वीडियो काफ़ी डिफरेंट वीडियो होने वाली है क्योंकि यार नॉर्मली आपको पता है बस टेक की बातें होती हैं। आज भी वैसे टेक की बात है लेकिन थोड़ी डिफरेंट है क्योंकि आज की इस वीडियो में ना बेसिकली मैं आपके सामने एक बिल्ड लेकर आया हूँ, गेमिंग बिल्ड, ठीक है, जो कि लाइक करती है अंडर 150 के, ठीक है। बाकी डिटेल्स आपको आज की वीडियो में बताऊँगा। हमारे साथ जो बिल्ड के ऑनर है ना, जिनकी एक्चुअल में बिल्ड है, वो भी मौजूद है, ठीक है। थोड़ी सी आपको मैं ना हाईलाइट बताता हूँ बिल्ड के बारे में। ये आप चेक कर सकते हैं, ये पूरी बिल्ड यहाँ पर सेटअप हुई हुई है, मॉनिटर वगैरह, उसके बाद CPU, कीबोर्ड्स वगैरह सब कुछ, बत्ती छतियाँ भी हमने फुल लगा के रखी हुई हैं, ठीक है। तो इसी की डिटेल बताऊंगा आज की वीडियो में। तो यार अगर आपको ऐसा बंदा है जो कि मतलब कि इसका बजट ना 150-170 के राउंड अबाउट है ना, और वो कोई अच्छी बिल्ड बनाना चाहते हैं, तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी। वो काफ़ी सारी डिटेल्स हम आप लोग शेयर करेंगे। जो ऑनर है उससे पूछूंगा डिटेल्स वगैरह, आप इसकी एक्चुअल में गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी है, मतलब कितने FPS काउंट देखने को मिलते हैं, ग्राफिक कार्ड कौन सा लगा है, मदरबोर्ड कौन सा है, पावर सप्लाई होगी, कीबोर्ड कौन सा है, ईच एंड एवरीथिंग आज की वीडियो में हम लोग शेयर करेंगे। तो वीडियो आज की काफ़ी ज़्यादा मज़े की होने वाली है। एक प्रॉपर आपको ना सेटअप टूर दूंगा, तो मेक श्योर आज की वीडियो आप एंड तक जरूर देख लेना। आई होप आज की वीडियो आप काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करेंगे। तो भाई चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करो यार। नीचे रेड कलर का बटन होगा, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई पैसे नहीं लगते, ठीक है। रेड कलर के बटन पे क्लिक करो, साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन करो ताकि इन फ्यूचर जब भी मैं कोई ऐसी वीडियो अपलोड करूँ ना, तो उसको नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको देखने को मिल जाए। तो विदाउट फर्दर डिले लेट्स बिगिन द वीडियो। तो यार अभी हमारे साथ सफ़ीर AKA वीडियो रेबल मौजूद हैं। तो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? वेलकम टू अवर चैनल। थैंक यू। तो यार ये जो सारा कंप्लीट सेटअप है ना, ये सफ़ीर का ये, ठीक है। तो इनके गेमिंग चैनल भी है, तो यार मैंने सोचा कि इनका एक प्रॉपर सेटअप जिन्होंने सारा क्रिएट किया है तो आपके भी शेयर करें। तो यार बताओ इसके बारे में, ठीक है, क्या सिस्टम है सारा, ठीक है। ये मुझे बताओ कि एक्चुअल में सबसे पहले स्टार्ट में बता दो कि इसकी प्राइस क्या है, ठीक है, क्योंकि आपको पता है जो सारी चीज़ें हैं हम लोग प्राइस के अकॉर्डिंग ही कंपेयर करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारी ऑडियंस को बताओ कि पूरा जो अपना सेटअप क्रिएट किया है इस पर कितनी कॉस्ट लगी आपकी? यार तो जैसे तुम्हें शुरू में बताया था ना कि ये जो 1.5 लाख के अंदर लाई करता है, अच्छा, तो ये उसी के कैटेगरी के अंदर आ जाता है। 150 तक ही पूरा सेटअप क्रिएट हो जाता है, आ जाता है। सही हो गया। अच्छा वो एक मुझे स्टोरी के बारे में ज़रा बता रहे थे कि वो जिसका हम लोग कर रहे थे, वो क्या सीन था? यह स्टोरी ये सीन है कि मैंने मतलब फर्स्ट सेमेस्टर एंड हुआ था मेरा, तो उधर से स्टार्ट किया था। बिल्कुल समझ लो डेस्कटॉप PC था, सही, बिल्कुल यार, बिल्कुल इतना अजीब सा लगता था वो। और i5 थर्ड से स्टार्ट किया था, अच्छा, और आहिस्ता आहिस्ता फिर इसके बाद मतलब दूसरा स्टार्ट से गेमिंग का क्रेज था। बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर i7 फोर्थ पे आया, और अब ये है। अभी ये सही हो गया। तो स्टार्ट हम लोग करते हैं पहले प्रोसेसर से, ठीक है। तो बताओ कौन सा प्रोसेसर लगा हुआ है इसमें, फिर आगे फर्दर बात करते हैं। Ryzen 5 3600 लगा हुआ है, सही हो गया। और इसके स्पेस क्या है इसके? 6 कोर्स और 12 थ्रेड्स, 12 थ्रेड हेक्साकोर है, हेक्साकोर। और कैशे मेमोरी कितनी है? कैसे में L3 की बात हो रही है, L3 की बात हो रही है, हाँ L3 बता दो। 3200 ओ 32 MB, सॉरी 32 MB, सही है। अच्छा L2 इसमें आई थिंक 3 MB आती है, और L1 384 के, हाँ ये बात ना, बिल्कुल सही हो गया। और यार बाकी ये मुझे बताओ कि मतलब कि इसका बेस क्लॉक रेट क्या है और मैक्सिमम कितना क्लॉक रेट जाता है? 3.6 है, 3.6 बेस है, अच्छा, और मैक्स अगर ओवर क्लॉक करें हम तो 4.2। अच्छा आपको थोड़ा बहुत बता दूं कि एक्चुअल में ना ये जो आपका होता है ना क्लॉक रेट की वेरिएशन, ये जब आप कोई हैवी टास्क परफॉर्म कर रहे होते हैं ना, तो उसका वो काफ़ी हेल्प कर रहा है। लाइक आप कोई गेमिंग कर रहे हैं, ठीक है, कोई हैवी गेम हाई सेटिंग से परफॉर्म कर रहे हैं, तो उस वक्त ना जब ये 4.2 की घट तक जाएगा, फिर से एक्सीड करेगा ना, तो उस वक्त अभी गेमिंग परफॉर्मेंस भी थोड़ी अच्छी हो जाती है, तो वो आपको हेल्प कर सकता है। तो ये चीज़ भी है, तो वो भी काफ़ी अच्छी है। 4.2 गीगाहर्ट्ज़ आई थिंक काफ़ी अच्छी फ्रीक्वेंसी है, तो प्रोसेसर काफ़ी पावरफुल है। तो यार इसकी मतलब डेली लाइफ में परफॉर्मेंस कैसी है? मतलब गेमिंग वगैरह भी करते होगे आप, तो अच्छी परफॉर्मेंस है। अगर हम लोग इसको कंपैरेटर देखें तो कौन सा कंपैरेटर है आपके साथ? यार कंपैरेटर को देखा जाए तो इसमें 9-10 तक जाता है, मतलब i5 9-10 तक जाता है। उसके लेवल की परफॉर्मेंस है, इसकी परफॉर्मेंस है, सही, विच इज़ वेरी गुड। जाहिर सी बात है, क्योंकि ज़्यादातर जो बिल्ड्स गेमिंग को गेमर जो प्रेफर करते हैं ना, वो राइजन पे जाते हैं, क्योंकि उनका इशू ये आ रहा था इंटेल वालों का, या तो ओवर हीट होते थे या अंडर परफॉर्मेंस थे। सही, ये सीन इसमें वो इशू नहीं है। सही हो गया। अच्छा एट द एंड अब हम लोग बात कर लेते इसकी कॉस्ट की, तो क्या प्रोसेसर की कॉस्ट आपको पड़ी और अभी करंट मार्केट में क्या प्राइस है? ये सिचुएशन हाँ आती है। बिल्कुल। तो जब मैंने लिया था वो 29 का लिया था, अच्छा। जब
विदाउट स्टॉक कूलर, यानी कि बॉक्स पैक नहीं था, चिप होती है, चिप आती है सेपरेट, तो वो 29 का लिया था। सही। अगर चिप ही की बात करें तो तकरीबन आपको पड़ जाएगा 32 का। 32 अभी वैसे करंट मार्केट में क्या प्राइस है? 32 तक मिल जाएगा। मूव ऑन टू नेक्स्ट कंपोनेंट। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं मदरबोर्ड के बारे में, ठीक है? तो मदरबोर्ड की डिटेल्स बताओ यार। इसका गेमिंग एक्सपीरियंस है गीगाबाइट का। अच्छा। तो ये सपोर्ट करता है तकरीबन आपका फिफ्थ जनरेशन, जो हम कह सकते हैं कि नेक्स्ट जनरेशन आफ्टर दिस 5600 उसको सपोर्ट करता है। सही हो गया, मतलब कि मदरबोर्ड भी अच्छा, परफॉर्मेंस अच्छी है, मदरबोर्ड भी अच्छा है। सही हो गया यार। मसला ये आता था यहाँ पर कि अगर आप मदरबोर्ड, तो इसमें लो भी आ सकता है, तकरीबन आप 10,000 रुपये का मदरबोर्ड भी ले सकते हो और चल जाएगा, मसला वो नहीं है। लेकिन जब आप अपग्रेड करने पे आते हो ना, तो अपग्रेड कर सकते हो ईजिली, जिस तरह अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि 5600 ये सपोर्ट कर जाता है। ऑप्शन है ना हमारे ऑप्शन है आपके पास, तो ये सीन है। सही हो गया। तो यार अब एक मेन कंपोनेंट के बारे में डिस्कस करते हैं जिसके बेस पे सारी गेमिंग होती है, ठीक है? जो काफ़ी ट्रेंड में चल रहा है। सही बात। समझ गए हुए किसकी बात कर रहा हूँ? GPU ग्राफिक GPU, एग्जैक्टली, ठीक है? तो GPU कौन सा लगा, इसकी डिटेल्स बताओ। यार GPU RX 560 लगा हुआ है। RX 560 और पूछ रहे होगे यार 3600 के साथ। वाकई में एग्जैक्टली यही बात है, मतलब कि 3600 में लगाया हुआ राइजन का, ठीक है? और RX 560 यार अगर समझो ना, मेरा तो दिल नहीं है मैं चेंज करूँ। मतलब परफॉर्मेंस आपको अच्छी मिल रही है? परफॉर्मेंस मुझे अच्छी मिल रही है, चाहे अगर उसके प्रोसेसर की वजह से मिल रही है। अच्छा। लेकिन इसने जितना साथ दिया ना, और किसी चीज़ में मुझे लगता है किसी ने साथ नहीं दिया साथ है, बहुत भाई। सही बात है। बुरे वक्तों में काम है, मुश्किल वक्त में, सॉरी। यही बात मतलब इसने तंग नहीं किया यार। बहुत सारे लोगों से मैंने शिकायत सुनी है। मेरा दोस्त ही था, उसने भी साथ ही लिया था, मेरे साथ ही लिया था, दूसरी कंपनी का था, XFX का। मेरा सफ़ायर का है, उसका XFX था। तो उसका तकरीबन मेरे से साल हो गया, उसका ख़राब हो गया था कार्ड। अच्छा। और उसने रिपेयर भी करवाया, फिर भी ठीक नहीं हुआ। रिलायबल है काफ़ी टाइम, बहुत रिलायबल। सही। अच्छा, ये 4GB है? 4GB 128 बिट और GDDR6 5 सही हो गया। मतलब ये ग्राफिक कार्ड की परफॉर्मेंस अच्छी, कोई बहुत इशू अच्छी, नहीं है। बहुत अच्छी। अच्छा, मतलब वैसे क्या FPS काउंट है? GTA 5 है, वैलोरेंट वगैरह आप खेलते होगे, तो क्या गेमिंग परफॉर्मेंस कैसी, और कोई लैग वगैरह तो नहीं आता? FPS काउंट ड्रॉप या फिर पैकेट लॉस, ये चीज़ें फेस तो नहीं करते? यार वैलोरेंट का ये सीन है कि वो ज़्यादातर CPU बेस्ड गेम है, ठीक है? तो उसका तकरीबन आपको मिल जाते हैं 250-300 तक ना। 250 तक मिल जाते हैं। लो कंपेटिटिव की बात कर रहा हूँ, कंपेटिटिव उस पर FPS पे। बाकी आपका GTA पे चला जाता है तकरीबन 70-80 तक, हाई सेटिंग्स की बात कर रहा हूँ। मतलब उसकी स्टोरी मोड की बात कर रहा हूँ। अगर आप 5M और RP की बात करो ना, तो उसमें थोड़ा सा लैग आ जाता है, क्योंकि वो कस्टम मेड चीज़ें होती हैं और मॉडेड चीज़ें होती हैं। मतलब तो ये कि परफॉर्मेंस अच्छी है, अच्छी। सही हो गया। तो अब ये जो शशके लग रहे हैं, ठीक है, सामने उसके मॉनिटर के, तो डिस्प्ले के बारे में बताओ कौन सा लगा हुआ है, ठीक है? अभी आई थिंक बॉर्डरलेस है, काफ़ी कूल लुकिंग है। इसके बारे में बताओ, ये कौन सा है? यार सबसे पहली बात यह है कि अगर आप कम्पिटिटिव गेमिंग करते हो ना, और आपके पास 60 हर्ट्ज का मॉनिटर है, तो आप का कोई फ़ायदा नहीं, गेमिंग करने का कोई फ़ायदा नहीं। तो ये है गीगाबाइट का G24F मॉडल है उसका, और ये है 165 हर्ट्ज मॉनिटर, सही, जिसका रिफ्रेश रेट 165 हर्ट्ज है, ठीक है? और ओवर क्लॉक हो जाता है 170 हर्ट्ज तक। 24 इंच है। डिस्प्ले की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। IPS है। अच्छा, ये 1080p होता है? 1080p है। 1080p क्योंकि अभी 2K पे जाने का फ़ायदा नहीं है। 2K पे चलो चले जाते हैं, लेकिन 4K पे जाने काफ़ी अच्छा डिस्प्ले लग रहा है। यही IPS की वजह से काफ़ी IPS बहुत अच्छा डिस्प्ले देता है। अच्छा, एक और चीज़ मैं देख रहा हूँ उसके बारे में बात कर लें। यार ये आपने स्पीकर 2 रखे हैं, ये कौन से यार? बड़े प्यारे लग रहे हैं यार, मतलब कि ऑडियोनिक हैं वैसे, तो इनके बारे में कुछ बताएं यार। मेरा रिसेंटली ये इशू हुआ था कि मेरा ना कान दर्द करने लगे थे, उसकी वजह से, हेडसेट की वजह से ना। तो उसकी वजह से मैंने, अक्सर लोग होते हैं वो गाने वाने सुनते हैं, जाहिर सी बात है, तो मैंने स्पीकर छोटे से लेने थे वैसे ही वक्ती तौर पे ना, तो जाके मार्केट से लेकर आ गया ऐसे ही ना। गुस्से में भी हो सकता है, ऐसे हो सकता है, दर्द हो रहा था बहुत, तो इस वजह से मैं ले आया।
अच्छा कितनी कॉस्ट में पड़े हैं? 700 में। 700? क्या बात है, मतलब सही है यार। 700 में भी हुआ काम तो निकल रहा है ना। तुमने क्वालिटी भी सुनी होगी। अच्छी है यार उनकी मतलब प्राइस में। यार 700 के हिसाब से आई थिंक बहुत अच्छी है। लिटरली बता रहा हूँ। अच्छा तो मूव ऑन टू नेक्स्ट कंपोनेंट। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं कीबोर्ड के बारे में। कीबोर्ड ठीक है, कीबोर्ड भी काफ़ी प्यारा है यार। ये कीबोर्ड है, देख सकते हैं आप, वाइट कलर में है। तो बताओ यार ये कौन सा कीबोर्ड है? ये भी रेड ड्रैगन का है। रेड ड्रैगन के 530 मॉडल है। ड्रैकोनिक 60%। सही। 60%। अच्छा 60%। मतलब 60% ये होता है कि इसमें न्यूमेरिक कीपैड न्यूमेरिक नहीं होता है और एरोज नहीं होती, एरो कीज नहीं होती। और उसके अल्टरनेटिव कोई होते हैं यहाँ पे? अल्टरनेटिव इस तरह होता है कि फंक्शन की यूज़ करके ना आप यूज़ कर सकते हैं, वो चीज़ कवर हो जाती है। कर सकते हो। सही हो गया, मतलब कीबोर्ड भी अच्छी, इसकी परफॉर्मेंस वगैरह भी अच्छी। और ये होता है कि जैसे मैं कंपेटिटिव गेमिंग करता हूँ ना, हमें स्पेस चाहिए होती है माउस पैड के लिए। तो माउस है जैसे हमें घुमाना होता है ना, तो अक्सर कीबोर्ड अगर न्यूमेरिक की होगी ना तो वो आ जाता है रास्ते में। उसका कोई फ़ायदा ही नहीं होता हमें न्यूमेरिक की का, जब बहुत काफ़ी देर मतलब करके फ़ायदा होता है ना। तो जब फ़ायदा ही नहीं है तो हम क्यों ना 60% पे चलें। और ये ब्लूटूथ भी है, वायरलेस भी है, इसका फंक्शन है। अभी मैंने यूज़ नहीं किया, लेकिन इसका जो रिव्यू मैंने देखा है कि ये 1 वीक मतलब विदाउट चार्जिंग चल सकता है। नाइस यार, मतलब कि बैटरी टाइमिंग तो फिर बैटरी टाइमिंग बहुत अच्छी है, बहुत। अच्छा इसकी प्राइस क्या है वैसे, किस प्राइस में मिल जाता है यार? ये 10,000 में मिल जाएगा। सही हो, 10,000 तक इसकी कॉस्ट है। अच्छा हमने पिछले मॉनिटर की तरह वो प्राइस नहीं बताई, तो उसकी क्या प्राइस है? मॉनिटर की 46,000। थोड़ी कॉस्ट ज़्यादा है इसकी। कॉस्ट है, कॉस्टली। वही ना, चीज़ भी तो है ना फिर। ये तो भी है, ये तो है। अच्छा यार ये तो हो गया। अभी आई थिंक इसकी ही बात कर रहे थे, माउस का भी। तो पेरिफेरल्स कंप्लीट कर लेते, तो माउस की बता दो यार। ये समझ लो आप, ये पाकिस्तान का कौमी माउस है। अच्छा कि तकरीबन ये हर कोई यूज़ कर रहा है। लॉजिटेक का काफ़ी कॉमन है, बहुत कॉमन है। ये हर पाकिस्तानी के पास है। अभी आप समझ लो कि हर पाकिस्तानी के पास होगा। लेकिन इसकी रिलायबल भी बहुत है। G402 से DPI वगैरह कितनी? DPI इसकी 3200 मैक्सिमम। और मिनिमम कितनी होती है? मिनिमम आप 400 से नीचे चले जाओ ना, 400 से नीचे। लेकिन नॉर्मल यूज़ में कितनी आ रही होती है? नॉर्मल यूज़ में तकरीबन आप समझ लो कि यार 800 से 1600 के दरमियान 1600 सही हो गया। और बाकी यार साथ ये पड़े जी हेडसेट, तो इनके बारे में बता दें। इनकी जो हालत है वो तो काफ़ी टाइट आपने की हुई है। ये आप देख सकते हैं, काफ़ी रफ हुआ है, काफ़ी यूज़ किए हुए आपने। ठीक है, तो इनके बारे में बताओ ये कौन से हैं? यार ये हैं ब्लडी के J530 कुछ करके इनका मॉडल है। अच्छा तो ये आई थिंक काफ़ी टाइम से यूज़ मैं तो करता हूँ रिकमेंड भाईजान, अगर आप खर्चा कर रहे हो तो कम से कम थोड़ा सा और बढ़ा के आप खर्चा कर लो। अच्छा क्योंकि इनका कोई फ़ायदा नहीं है। इनका मतलब साउंड क्वालिटी तो बेहतर ही है, ठीक है। लेकिन जो कान को दर्द करने वाली फैक्टर है ना, उसकी वजह से सारी प्राइस डाउन हो जाती है इसकी। मतलब कोई वो वैल्यू नहीं है इसकी। वैसे ठीक है। इसकी प्राइस कितनी है? 5000। 5000। अच्छा ये माउस की प्राइस नहीं बताइए, उसकी माउस की भी 5000 तकरीबन। 5000 तक है, सही। तो यार भाई के देखो बड़ा पसीना आ गया, ठीक है। इनको बड़ी मुश्किल से हमने पंखे के बगैर बिठाया हुआ। तो इसी बात है, वीडियो को लाइक करो यार, और जाके विरगो रैवल को भी सब्सक्राइब कर दो। क्यों स्ट्रीमिंग कर रहे हो आजकल? यार थोड़ा टाइम नहीं मिल रहा है। जैसे पता होगा तुम भी यूनिवर्सिटी में जाते हो, और बिल्कुल तो बहुत उसके लिए स्ट्रीम के लिए टाइम निकालना पड़ता है, सोचना पड़ता है यार कि किस टाइम पे क्या कब बैठे, कब बंदा बैठे। तो वो टाइम थोड़ा मुश्किल से निकलता है। वैसे शॉर्ट वीडियोस डालता रहता हूँ, शॉर्ट वीडियोस, क्योंकि उसके रीच। हाँ चलो यार भाई का चैनल भी सब्सक्राइब करो, मेरा भी करो, और सपोर्ट करो यार। भाई को बड़ी मुश्किल से बिठाया हुआ गर्मी में आओ वीडियो के लिए, ठीक है। ओके यार, तो एक चीज़ हमने मिस कर दी थी, वो है जी केस कौन सा लगा हुआ है? यार रेड ड्रैगन का ही लगा हुआ है, और डैमेज स्टॉर्म नाम है मॉडल इसका। फैन जिसके मतलब आपको मिल जाते हैं 3 फ्रंट पे, और पीछे आप लगा सकते हो, मतलब 3 वाला। कितनी है इसकी? 15,000 तक। 15,000 तक मिल जाता है, सही हो गया। अच्छा क्योंकि बता दो रैम कौन सी लगी है, ठीक है। हार्ड डिस्क कितने, SSD कौन सी है? अच्छा रैम आपकी लगी है 16 GB, यानी कि 8 GB की 2600 मेगाहर्ट्ज़, ठीक है। कॉस्ट इसकी तकरीबन 14 तक है। और फिर आपकी आ गई NVMe SSD लगी हुई है, जो कि मदरबोर्ड में 256 GB। और एक और SSD है जो दूसरी सॉलिड स्टेट ड्राइव होती है, ठीक है। वो आपका 128 लगी हुई है। और इसके बाद आपकी आ जाती है हार्ड डिस्क 1 TB Seagate की। तो 1 TB की कितनी की मिली आपको? 5000 तक। 5000। और SSD SSD आपकी 6000।
6000 की सही होगा। और ये कूलर कौन सा लगा हुआ है? कूलर आप उसकी बात कर रहे हो, स्टॉक वो उसकी प्रोसेसर के कूलर की बात कर रहे हो ना, तो वो लगा है थंडर का, थंडर के ARGB। सही होगा। इसकी वैसे कॉस्ट कितनी है? इसकी 4000 तक मिल जाता है। मिल जाता है। सही होगा। बाकी आपका वो रह गया पावर सप्लाई। हाँ पावर सप्लाई 550 वॉट उसकी 550 वॉट लगा हुआ है। क्योंकि मिनिमम चाहिए होगा ना, क्योंकि वो प्रोसेसर और GPU यूज़ करेगा। सही। और इसकी कॉस्ट कितनी पावर सप्लाई की? ये 3-4 हज़ार तक यही सीन है, 4-5 और सही वर्किंग कर रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह सही है। तो आई थिंक कोई चीज़ हमने मिस नहीं की, सब हो गया। हाँ। कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो यार ये थी कंप्लीट बिल्ड। आई होप कि आपको अच्छी लगी होगी। A to Z हमने डिटेल में आपको बता दिया है और साथ साथ प्राइस भी बता दिए ईच एंड एवरीथिंग की। ठीक है, तो अगर आप इसको बनवाना चाहते हैं तो आप मार्केट विजिट कर सकते हैं। ठीक है, ईजीली बन जाएगी, इतनी कोई बड़ी बात नहीं है। और जो कॉस्ट है ना वो तकरीबन आपकी ना 150-160 के लगने लगी है, जो कि आई थिंक सही है। मतलब कि आप अच्छी भली गेमिंग ना इस पे कर सकते हैं, हाई एंड की गेम भी इजीली परफॉर्म कर सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। पीस आउट। तो भाई ये है हमारे CEO। ओके यार, तो ये है जी सफीर आजम। सफीर अहमद नाम है। अब फर्दर बात करते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। यार सलाम करो यार, हाथ मिला के यार। यार कट कर यार।